बा के राम का जज्बा तो सुबहान अल्ला हजरत सैदन स्मानी गनी रद्ल तुम जंगे लड़ी सुबहान अल्ला हम उसके सामने तो कुछ भी नहीं है हम तो सिर्फ नारा लगाने जितना रह गए कि जी हम हिरुमत रसूल पर जान भी कुर्बान है सब कुछ कुर्बान है दस रुपये तो, तो दे नहीं सकता तो जान क्या कुर्बान करेगा कुर्बानी के हवाले से एक बंद ने बड़े कमाल का जुमला बोला था कि हर बंदे के पास एक इस्माइल होता है हर बंदे के पास जब तक वो उस इस्माइल की गर्दन पर छुरी नहीं चलाता तब तक वो रब तला की बारगाह में मुकर्रब नहीं हो सकता आज हजरत जी देखें हमारे पास जो चीज़ सबसे ज़्यादा हमें महबूब तरीन हो हम उसको छुपा के रखते गए हालांकि कुरान मजीद ये कह रहा है रब तला फरमा रहा है कि जब तक तुम अपनी महबूब तरीन चीज़ मेरे रास्ते में खर्च नहीं कर लेते तब तक तुम नेकी को नहीं पहुंच सकते बिर्रता उस, उस साइड में हमें ख्याल ही नहीं है हमने कुर्बानी की तो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए की हमने कुर्बानी की तो उसमें तकवे नाम की चीज़ दूर दूर तक नहीं थी हमने रोजे रखे हमसे मशक़ करवाई गई हमें बताएं कौन सा ऐसा बंद है जो रोजे रमज़ान शरीफ में जैसे ज़िंदगी गुजारी अब गुजार रहा हो या जिस तरह हमने रमज़ानमबारक में पाँच वक़्त की नमाज का मामूल बनाया था अब कहाँ है जैसे हम मुबारक में कुरान मजीद की तिलावत करते थे आज वो तिलावत करने वाले कहाँ हैं एक, एक औरत का वाक्य सलात व सलाम के जमाने अकदस में थी कलमा नहीं पड़ा था मुसलमान नहीं थे गैर मुस्लिम और उसके बारे में लिखा हुआ मिलता है कि वो शायरा भी थी वो शेर व शेर भी लिखती थी और ऐसे शेर लिखती थी कि उसके शायर जो है इस तरह मकबूल होते थे कि लोग अपनी फौत की वाले घरों में भी उनके शेरों को पढ़ा करते थे और ज़ोर ज़ोर से रोते थे एक दफ़ा उसका भाई फौत हुआ अपने भाई की मोहब्बत में आकर उसके गम में उसने ऐसे शेर लिखे कि इस तरह वो मकबूल हुए उस जमाने में कि हर फौत वाले घर में वो पढ़े जाते थे फिर एक दिन उसकी किस्मत का सितारा चमक उठा कलमा पढ़ के मुसलमान हो गई जैसे ही मुसलमान हुई अगले दिन जंग का ऐलान हो गया कि सब मुसलमान अपने बच्चों को तैयार करें जंग के लिए जाना है तो वो जो औरत थी जिसने अभी कलमा पढ़ा था उसके चार बेटे थे सब ने अपने अपने बच्चे तैयार करके भेज दिए और सब ये कहने लगे देखना ये जो औरत जिसने अभी कलमा पढ़ा है ये अपने बच्चे नहीं भेजेगी ये तो अपने भाई से इस तरह मोहब्बत करती थी जब वो इस दुनिया से गया उसकी मोहब्बत में ऐसे शेर लिखे जो आज तक ज़माना याद करता है ये अपने भेज... बच्चे नहीं भेजने वाले लोगों में बातें चल रही थी जब सुबह सूरज तलो हुआ तो क्या देखते हैं वही औरत जो अपने भाई से इतना प्यार करती थी सबसे पहले अपने बच्चों को ले आकर चौक में खड़े होकर उनको नसीहत कर रही थी और लोग हैरान हुए कि ये माई साहबा वही है जो अपने भाई से इतना प्यार करती थी और आज दीन इस्लाम के नाम पर अपने चारों के चार बच्चे ले आकर यहां पर उनको नसीहत कर रही है और नसीहत भी क्या ये नसीहत कर रही थी कि मेरे बच्चों मैं तुम्हें अपनी छाती का खून माफ नहीं करूंगी अगर एक भी तीर तुम्हारी पीठ पे लगा हुआ हुआ तो खबरदार कभी पीछे ना हटना और अपने नबी की हरमत पर जान कुर्बान कर देना पीठ पीछे एक भी तीर नहीं होना चाहिए जो भी तीर जो है आका करीम मरेगी सलात व सलाम की, जाद की तरफ बुलंद हो वो पहले तुम्हारे सीने पर लगे लोग ये बातें सुनकर हैरान थे कि ये वो माई है और फिर जब जंग से वापस आए वो माई साहबा घर से जब आई हुजूर हज़ूर पागरी सलातम की बारगाह में तो सहाबा के राम थे जितना भी लोग थे सब ये कहने लगे अब देखना इसके चारों के चार बच्चे शहीद हो गए हैं अब ये वाह करेगी अब ये कुछ ऐसे अल्फाज बोलेगी कि लोग तड़प उठेंगे लेकिन वहाँ पर ऐसा माहौल नहीं था जब वो आई ना सबसे पहले पूछा कि यार रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आपबान हो जाए आपको कुछ तकलीफ़ तो नहीं होगी आप सही सलामत है ना अपने बच्चों का नहीं पूछा हुजूर पाक पागल सलातम ने खुद बताया कि अल्लाह की नेक बंदी तेरे चारों के चार बच्चे जो है वो राहे खुदा में शहीद हो गए तो वो रोने लग गए वो रोने लग गए और पूछा कि यारसूल अल्लाह कहीं मेरे बच्चों की पीठ पे तो कोई तेज नहीं लगा तो हजूर पागल सलातम ने फरमाया नहीं जितना भी तीर खाए सीने पे खाए और सबसे बढ़ चढ़ के खाए पीछे नहीं हटे हिम्मत के साथ मुकाबला किया उनका बुजलों की तरह भागे नहीं सारे के सारे तीर सीने पे खाए और मेरे कदमों में जान जाम शहादत नोश किया तो वो माई साहबा जोर जोर से रोने लगी फिर साहबा के राम आपस में बातें करने लग गए अब देखना अब ये कुछ ना कुछ कहेगी लेकिन वो रोने लग गई हज़ूर पाकली सलाम ने पूछा कि अल्लाह की नेक बंदी रोती क्यों गए तो वो कहने लगी मैं क्यों ना रो मेरे चार बच्चे थे चारों के चार इस्लाम के नाम पर शहीद हो गए कुर्बान हो गए मेरी तो चाहत ये थी मेरी तो ख्वाहिश ये थी कि मेरे पास हजारों के हज़ार होते मैं सारे के सारे दीन इस्लाम पर क़ुरबान कर देती ये साहबा किराम का जज्बा ये साहब का जज्बा है हमारा जज्बा कहां है अगर हमें आवाज उठानी पड़ती हम डर जाते हैं। वो भाई हमारी मीशत तबाह हो जाएगी बेड़ा गर्क तो हो गया है तुम उनके खिलाफ आवाज नहीं उठा सकते भाई हम आवाज उठाएंगे वो हमारे ऊपर चढ़ दौड़ेंगे आवाज नहीं उठाई हालात तो फिर भी वैसे ही है कुरान मस्जिद की बेहरमती हमारी आंखों के सामने हो रही है और हम कुछ भी नहीं कर पा रहे हम कैसे कुछ करेंगे जब हमने कुरान मजीद के साथ अपनी लॉ ही नहीं लगाई सहाबा के राम तो एक एक रात में मुकम्मल कुरान मजीद की तिलावत किया करते थे हम तो पूरी जिंदगी में अगर एक बार कुरान मजीद पढ़ने तो गनीमत है